लेग और चेस्ट दोनों के साथ चिकन कढ़ाई बना सकते हैं। मीडियम साइज की बोटी लेनी है, ना बहुत ज्यादा बड़ी हो ना ही बहुत ज्यादा छोटी हो। कढ़ाई बनाना स्टार्ट करते हैं। फ्लेम को करना है ऑन। ऐड करेंगे कुकिंग ऑयल 150 ml। गोश्त को ऐड कर देते हैं गरम ऑयल में। 1 मिनट के लिए गोश्त की हाई फ्लेम पर भुनाई करनी है। गोश्त की भुनाई होते हुए 1 मिनट हो चुका है। 1 टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट और ऐड करेंगे हाफ टेबल स्पून नमक। 4 से 5 मिनट के लिए इसी ऑयल में गोश्त को फ्राई होने देते हैं। फ्राई होते हुए 4 मिनट हो चुके हैं। अब ऐड करने हैं टमाटर। 6 अदर टमाटर लें और 4 सब्ज मिर्च। 7 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर कुक होने देते हैं। 7 मिनट हो चुके हैं। टमाटरों का छिलका उतार देना है। अब कढ़ाई ने हाई फ्लेम पर पकना है। काली मिर्च 1.5 टेबल स्पून। काली मिर्च को दुरदुरा कूट लेना है। टमाटर की बन गई है ग्रेवी। दही 1/4 कप। 3 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर कुक होने देते हैं। कढ़ाई को कुक होते हुए 3 मिनट हो चुके हैं। फ्लेम को करना है वेरी लो। अब ऐड करना है गरम मसाला। गरम मसाला 1/4 टीस्पून, जीरा पाउडर 1/4 टीस्पून, सब्ज मिर्च, हरा धनिया और अदरक। फ्लेम को कर देना है ऑफ। थोड़ा सा नमक कम था, नमक ऐड कर लिया है। वाह, क्या जबरदस्त अरोमा आ रहा है। रेस्टोरेंट स्टाइल चिकन कढ़ाई तैयार है। डिटेल वीडियो देखना चाहते हैं तो बायो में यूट्यूब चैनल का लिंक मौजूद है। फिर भी वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा, आप वहां से जाकर भी डिटेल वीडियो देख सकते हैं।